आपको विश्वास नहीं होगा कि अगर आप 50 ग्राम शहद में थोड़ा सा नमक डालते हैं तो क्या होगा। आयुर्वेद में खांसी और छाती में जकड़न को कफ दोष के असंतुलन से जोड़ा गया है। अत्यधिक बलगम, भारीपन और कमजोर फेफड़े, बढ़े हुए कफ और निम्न अग्नि पाचन आग से आते हैं। यह घरेलू उपचार संतुलन बहाल करता है। शहद मधु एक प्राकृतिक कफनाशक के रूप में कार्य करता है। अतिरिक्त कफ को हटा देता है। नींबू बलगम को काटता है, पाचन को हल्का करता है, अग्नि को बढ़ावा देता है। एक चुटकी सेंधव लवण अवशोषण में सुधार करता है, चैनलों को साफ करता है, फेफड़ों को सहारा देता है। 50 ग्राम कच्चा शहद, आधा नींबू और एक चुटकी सेंधा नमक मिलाएं। भोजन के बाद सुबह और शाम 1 चम्मच ले। ये सूखी खांसी से राहत देने में मदद करता है, कफ को कम करता है, अस्थमा के शुरुआती लक्षणों को कम करता है और कमजोर फेफड़ों को मजबूत करता है, विशेष रूप से प्रदूषित शहरों में रहने वालों के लिए। Stop Google symptoms. Google Ask Ayurveda.